लिमिट, अनहद विद नो लिमिट, ये मैंने सीखे कबीर साहब से कि हद हद तपे सो औलिया और बेहद तपे सो पीर, हद अनहद दोनों तपे भी को नाम फकीर। तो ये कविता शुरू होती है कि हद जिंदगी की अनहद में गुजर रही, गौर फरमाइएगा शब्दों पे, हद जिंदगी की अनहद में गुजर रही, जो चाहत थी सुलझने की वो चाहत उलझ रही, कुछ लम्हे भी तो कम रहे जैसे मरते मरते दम रहे, मैं श्रृंगार तेरा कर रहा तू बेमतलब सवर रही, मैं श्रृंगार तेरा कर रहा तू बेमतलब सवर रही, और सलीके से समझा मैंने जो रौद्र तूने दिखा दिया, सलीके से समझा मैंने जो रौद्र तूने दिखा दिया, मैं शांत सागर का राही था तू खौफनाक भंवर रही, मैं शांत सागर का राही था तू खौफनाक भंवर रही, और जिंदगी के कुछ कष्ट जले, जिंदगी के कुछ कष्ट जले, कुछ सुलग रहे कुछ शांत रहे, हिसाब तूने सब रखा तुझे हर लम्हे की खबर रही, हिसाब तूने सब रखा तुझे हर लम्हे की खबर रही, और बेअदब सा तफल्लुस तेरा फिर भी तुझमें अपनापन, बेअदब सा तफल्लुस तेरा फिर भी तुझमें अपनापन, पल पल तुझे पास रखा तो हर लम्हाई अलग रही, पल पल तुझे पास रखा तो हर लम्हाई अलग रही, और अश्कों से धोया मैंने स्याही जो भी गलत लिखी, अगर कुछ गलत लिख दिया तो माफी चाहूंगा, कि अश्कों से धोया मैंने स्याही जो भी गलत लिखी, हर्फ हर्फ का गुमान रखा तू सिमटा हुआ अल्फाज रही, हर्फ का गुमान रखा तू सिमटा हुआ अल्फाज रही, और साचे में ढाल लिया जो भी रूप तूने दिया, साचे में ढाल लिया जो भी रूप तूने दिया, मैं बनाता रहा तू बिगड़ती रही, मैंने कुछ जोड़ा और तू निखर गई, मैं बनाता रहा तू बिगड़ती रही, मैंने कुछ जोड़ा और तुम निखर गई। दो पंक्तियों पे जा जाऊंगा, थोड़ा सा व्यंग है इसमें, कि हर लम्हा तुझको जिताया मैंने, हर लम्हा तुझको जिताया मैंने, कई लम्हे मैं भी हार गया, हर लम्हा तुझको जिताया मैंने, कई लम्हे मैं भी हार गया, तेरे बेमतलब के यार रहे तू गठबंधन सरकार रही, तेरे बेमतलब के यार रहे तू गठबंधन सरकार रही। और आसमान प्रतीक है आजादी का, कि उड़ना है तो आसमान जितना उड़ो, लेकिन मुझे आसमान मिला बंदिश होगा, गौर फरमाइएगा कि बंदिश हो के आसमान में जो तूने मुझे उड़ा दिया, बंदिश हो के आसमान में जो तूने मुझे उड़ा दिया, जब जब करीब पहुंचा तू सात समंदर पार रही, जब जब करीब पहुंचा तू सात समंदर पार रही। और जिंदगी हमें क्या बताना चाहती है, शायद जिंदगी हमें कुछ ज्यादा सिखाना चाहती है, या फिर हम कुछ ज्यादा सीखना चाहते हैं, लेकिन हम हार नहीं मानेंगे। तो आखिरी पंक्तियां उन पे हैं कि पीछे छोड़ने की जद्दोजहद में तूने किरदार अपना मिटा दिया, पीछे छोड़ने की जद्दोजहद में तूने किरदार अपना मिटा दिया, मैं पल पल जीत रहा हूँ तुझसे तू आज तलक भी हार रही, मैं पल पल जीत रहा हूँ तुझसे तू आज तलक भी हार रही। और कुछ ये अगली नज्म कुछ यूँ है कि आंखों में बातें हो जाती हैं, आंखों आंखों में इशारे हो जाते हैं, रात इंदौरी साहब कहते हैं कि उसकी कत्थई आंखों में है जंतर मंतर सब, चाकू वाकू छुरियां उरियां खंजर वंजर सब, तो आंखों आंखों में इशारे हो जाते हैं, आंखों आंखों में बात हो जाती है, किसी ने आंखों को मैं कदे के तो बाप बता दिए, किसी ने आंखों को किसी के ख्वाब बता दिए, तो हमारी भी आंखें किसी से चार हो गई थी, हमारी आंखें जिनसे चार हुई बदकिस्मती से हमारी ये थी कि उनकी आंखें नीली थी। तो हमने कुछ लाइनें लिखी कि उस नील समंदर आंखों में यूं मस्त लहरों में लहर गए, क्या चाल थी उनकी आंखों की हम जान की बाजी खेल गए, ना होश रहा ना सुध रही, ना होश रहा ना सुध रही, एक चेहरा छप गया आंखों में, एक उसका यौवन याद रहा हम अपनी जवानी भूल गए, एक उसका यौवन याद रहा हम अपनी जवानी भूल गए, वो जाम नशीली आंखों का छलका हम पर हम भीग गए, वो साकी बनकर क्या आई हम होश में आना भूल गए, वो साकी बनकर क्या आई हम होश में आना भूल गए, और उन्होंने लगा कर क्या कहे कुछ माहौल ऐसा कर दिया, उन्होंने लगा कर क्या कहे कुछ माहौल ऐसा कर दिया, साथ बैठकर पीते रहे और जाम गिनना भूल गए, साथ बैठकर पीते रहे और जाम गिनना भूल गए, और ढूंढते ढूंढते उसको, अक्सर हमारे साथ ऐसा होता है कि हम पागल हो जाते हैं कि वो शख्स था कौन, तो ढूंढते ढूंढते उसको जब मैं पहुंचा उसके घर, ढूंढते ढूंढते उसको जब मैं पहुंचा उसके घर, एक उसकी गली याद रही बाकी सारा शहर भूल गया, एक उसकी गली याद रही। और इसमें मेरे को जॉन एलिया साहब की दो लाइनें याद आती है कि उसकी गली से गुजरकर जो आन पड़ा था अपने घर, उसकी गली से गुजरकर जो आन पड़ा था अपने घर, ये एक गली की बात थी और गली गली गई। तो बस उसकी गली याद रही, ये सारा शहर भूल गए। और अगली पंक्तियों पर आपकी
थोड़ा ध्यान चाहूँगा कि कामिल कर दिया सारी हसरतों को। हमने बचपन में और अभी तक ये देख रहे हैं कि हमेशा चांद चाहे मुकम्मल चांद हो चाहे अधूरा चांद हो, चांद चमकता रहता है और तारों का काम ही टूटना है, तारों का काम ही टूटना है चाहे वो कितना ही चमके। लेकिन कुछ पंक्तियाँ लिखी कि कामिल कर दिया सारी हसरतों को, फिर कुछ यूँ परेशान किया वो तारा बनकर चमक रही थी, हम चांद बनकर टूट गए। वो तारा बनकर चमक रही थी, हम चांद बनकर टूट गए और रंगीन भरी शाम में वो चांदना थी तारों की। एक वही नज़ारा याद रहा, बाकी नज़ारे भूल गए। अब वो थी कैसी और हम क्या थे, हम बड़े छायर बनते लेकिन हम भी फीके पड़ गए कि वो बागों की तितली सी, वो बागों की तितली सी, मैं एक अल्लड़ भंवरा सा। सारे शायर तो याद रहे, हम अपना शेर ही भूल गए। सारे शायर तो याद रहे, हम अपना शेर ही भूल गए। और आखिरी कुछ एक नज्म है कि टाइम, आखिरी एक नज्म है कि ये उस शख्स पे है जो हमें अपना मानता भी था और हमें मानता भी नहीं था, हमें अपना मानता भी था और अपना मानता भी नहीं था। तो ये कुछ पंक्तियां हैं कि हमें अपना कह कहकर ठुकराया बहुत है, हमें अपना कह कहकर ठुकराया बहुत है, हम बेहद अजीज भी हैं और हमसे छुपाया भी बहुत है। हमें अपना कह कहकर ठुकराया बहुत है, हम बेहद अजीज भी हैं और हमसे छुपाया भी बहुत है। हालत हाल में परेशान था जब मैं, लिख लिख कर चिट्ठियां हमें आजमाया भी बहुत है, लिख लिख कर चिट्ठियां हमें आजमाया भी बहुत है। दो पंक्तियां आपको बता देंगी कि आपको भी जिंदगी में ऐसे शख्स मिले होंगे जिन्होंने आपको चढ़ा दिया पहाड़ पे, कि अल्फाज दर अल्फाज हमें तख्तोताज कर दिया, अल्फाज दर अल्फाज हमें तख्तोताज कर दिया, फिर उसने औकात दीदार कराया भी बहुत है। अल्फाज दर अल्फाज हमें तख्तोताज कर दिया, फिर उसने औकात दीदार कराया भी बहुत है। और कभी शायद मैंने मुनासिब नहीं समझा तौर दुनिया का, कभी मैंने मुनासिब नहीं समझा तौर दुनिया का। दुनिया का तौर ऐसा है कि हम मोहब्बत करते हैं तो सामने वाला भी हमसे मोहब्बत करना चाहिए, लेकिन मैंने ये सीखा है कि आपको मोहब्बत हो गई होगी सामने वाले की, उसकी मन वो उसकी वो इच्छा नहीं है कि वो हाँ करेगा तभी मोहब्बत होगी, हमने करी बस हो गई मोहब्बत, हम पागल हो गए उसी में। कि उसने कभी शायद मैंने मुनासिब नहीं समझा तौर दुनिया का, उसने लम्हा ही लम्हा मुझे समझाया बहुत है। पर जब बेसुध बदहवासा पहुंचा उसके सामने में, बेसुध बदहवासा पहुंचा उसके सामने में, वो थोड़ा हिचकिचाया मगर घबराया बहुत है, वो थोड़ा हिचकिचाया मगर घबराया बहुत है। और इश्क इबादत ना हमें समझ आई ना हम कर पाए कभी, इश्क इबादत ना हमें समझ आई ना हम कर पाए कभी, उसने तोड़कर कांच सा मुझे पत्थरों सा बनाया बहुत है, उसने तोड़कर कांच सा मुझे पत्थरों सा बनाया बहुत है। और मैं अक्सर उस पर शेर लिखता और बेशक वो पढ़ा भी करती थी, अक्सर उस पर शेर लिखता और बेशक वो पढ़ा भी करती थी। आज उसने मेरे खतों को किनारा किया है और मेरे जज्बातों को जलाया बहुत है, आज उसने मेरे खतों को किनारा किया है और मेरे जज्बातों को जलाया बहुत है। बहुत बहुत शुक्रिया।